So welcome back. Hello and welcome back. This video is about ensemble learning. You can see here ensemble learning. What is mean by ensemble learning? If someone asks you what is ensemble, you can means ensemble means ikatta karna, a multiple model in for one specific model like different model train on one single data set and give us a single output or a multiple output, like if it is a classification or a continuous. But ensemble means ikatta karna, multiple model ko ikatta karna, ensemble. Okay, and ensemble learning is a powerful technique, I can say. Means it is a powerful technique to learn, and it is widely used in machine learning algorithm. It involves the combination of multiple individual models, as I mentioned here, to create a more robust and accurate model. So, kabhi kabhi kya hota hai? Like, for example, we are getting a linear regression model. Us pe hume accuracy mil rahi hai, like 72%. Okay. And we have one more model, Canon Lelede, and we are getting a 79% over there. And on random forest, we are getting like 92%. So in sub model ko get into one model, multiple model ko use karna and get a increase the accuracy is called a ensemble learning or ensemble model. So aapko pata chal gaya hoga abhi mujhe kya bolna hai. The idea behind the ensemble learning is that by combining the prediction of several model, the overall performance can be improved compared to the single model. Yahan pe 70% tha. By using a multiple model, I am getting a 95% of accuracy. Then this is the ensemble learning, because of ensemble learning. Okay, 72% to 95% by using the a multiple model. Okay, or I can say here we can get a 98% also, because we have 92% on random forest. Between 95% to 98% because of ensemble learning. So aapko ensemble learning kya hai pata chalega. Now in ensemble learning we have two models, like, okay, just give me a second, isko delete karne do mujhe. Delete. Okay, now we have the bagging technique. There is two technique, one is bagging and another one is boosting technique. So what is bagging? What is meant by bagging? In bagging, multiple instances of same learning algorithm are trained on different subset of training data, which are randomly sampled with replacement. तो इसका मीनिंग क्या होता है? बैगिंग में क्या होता है पता है क्या? वी हैव लाइक, मैं एक अलग पेज लेता हूँ. नाउ बैगिंग के बारे में डिस्कस करते हैं. हमने अनसिम्बल लर्निंग क्या होता है वो देख लिया. नाउ उसमें आता है एक है बैगिंग, एक है बूस्टिंग. क्या आता है? बैगिंग एंड बूस्टिंग. तो बैगिंग में एग्जैक्टली क्या होता है पता है क्या? वी ट्रेन द मल्टीपल मॉडल विथ सेम, मतलब हर एक मॉडल. अब हम मॉडल ले रहे डी टी का, मतलब डिसीजन ट्री ले रहे, तो हम डिसीजन ट्री ही लेंगे, सब मॉडल डिसीजन ट्री वाले ही लेंगे एंड विल गेट अवर आउटपुट. ओके, वी डू, यहाँ पे हम हमारा डेटा सेट है, लाइक अवर डेटा सेट, यहाँ पे ये डेटा सेट है. ओके, दिस इज अवर डेटा सेट. तो इसको हम क्या करेंगे? वी हैव मल्टीपल टेक्निक. अब ये बूस्टिंग को थोड़ी देर बाजू में रखते हैं. ओके, तो वी हैव
डिफरेंट टेक्निक, क्या क्या टेक्निक है हमारे पास, तो वो डिस्कस करने से पहले हम पीछे जाते हैं। इसने क्या बोला है कि सबसेट, जो सबसेट है डेटा सेट के, डिफरेंट सबसेट ऑफ अ ट्रेनिंग डेटा विच आज रैंडमली सैंपल, हमारे पास क्या क्या है, रैंडमली सैंपल, रैंडम सैंपल विथ रो, देन सेकेंड इज विदाउट रो, रैंडमली सैंपल विदाउट रो, देन वी हैव रैंडमली सैंपल विथ कॉलम, कॉलम देन विदाउट कॉलम एंड विथ एंड विदाउट कॉलम एंड रो। तो ये हमारे पास क्या होता है, इस पे सैम्पलिंग करता है वो। तो अभी इसका मीनिंग क्या होता है, तो ये जो सबसेट है, फर्स्ट ऑफ ऑल रैंडमली सैंपल विथ रो, तो ये क्या करेगा, हमारे पास एक से लेके 1000 तक रोज है, वी हैव 1000 रोज, तो ये क्या करेगा, इसको इस डेटा सेट को 500 के सबसेट में डिवाइड करेगा, पांच सबसेट में डिवाइड करेगा, पांच सबसेट जो ये ऊपर है, और इसको 500 500 में डालेगा, तो हर एक 500 में रैंडमली सैंपल रहेगा विथ रो, तो हर एक 500 नए नए रो आएंगे, कोई भी सैंपल हो सकता है, इसमें एक एक जा सकता है, दो नंबर का रो जा सकता है, तीन नंबर जा सकता है, फिर डायरेक्टली पांच नंबर जा सकता है, आठ नंबर जा सकता है, 1000 नंबर वाला जा सकता है, तो ये रैंडमली सैंपल होगा हर एक इसमें, हर एक डेटा सेट में। उसी तरह से विदाउट रोज, सिर्फ विदाउट रो कॉलम से होगा, कोई भी जो आपके कॉलम है ना, नंबर ऑफ कॉलम इज 5 है आपके पास, तो वो फर्स्ट में से पहले वाले का लेगा, फर्स्ट रो एंड फर्स्ट कॉलम, सेकेंड कॉलम एंड सेकेंड थर्ड रो, ऐसे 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 करते जाएगा कॉम्बिनेशन। विथ विदाउट रो क्या होता है, तो ये उसमें के ये, और उसको वो डिवाइड कर रहा है, अभी ये 1000 डेटा को उसमें से 500 रैंडमली इस 500 रो में से पहले इसमें जाएगा, फिर अगेन रैंडम से इसमें जाएगा 500, इसमें जाएगा और इसमें जाएगा, इसमें जाएगा, और हर एक इस पे आपका डेट, आपका मॉडल ट्रेन होगा, हर एक डेटा, ये जो डेटा सबसेट पे आपका मॉडल ट्रेन होगा, और ये मॉडल का आउटपुट 1 और 0 में है, तो यहाँ पे 1 आया, यहाँ पे 0 आया, यहाँ पे 1 आया, यहाँ पे 1 आया, और यहाँ पे 1 आया, तो मेजोरिटी ऑफ 1 इज मोर, तो आपका आउटपुट क्या आया, 1, तो ये आउटपुट क्या देगा, 1। दिस इज द बैगिंग टेक्निक, एग्जैक्टली बैगिंग टेक्निक क्या होती है, हमने यहाँ पे देखा, आई विल गो बैक, यहाँ पे हम देखेंगे इच सबसेट नोन एज बूटस्ट्रैप सैंपल, जो हमने देखा ना उसको बूटस्ट्रैप सैंपल बोलते हैं, यूज टू ट्रेन द सेपरेट लर्नर, द फाइनल प्रिडिक्शन इज टिपिकली ऑब्टेन बाय एवरेजिंग द प्रिडिक्शन ऑफ ऑल मॉडल इफ रिग्रेशन, अभी रिग्रेशन होगा उसमें, अभी हम रिग्रेशन के लिए डिस्कस करते हैं, उसमें हमारे मॉडल ने प्रिडिक्ट कर लिया, तो हमारे मॉडल के प्रिडिक्शन रिग्रेशन के टाइम को क्या आएंगे, एक का आएगा 70, एक का आएगा 80, एक का आएगा 92.2, एक का आएगा 10, एक का आएगा 50, तो ये इसका क्या कर देगा, वो एवरेज करेगा, विल गेट द एवरेज ओवर हियर, और वो हमें मिल जाएगा, और क्लासिफिकेशन में क्या कर देगा, क्लासिफिकेशन में ओटी होगा, मैक्सिमम जो है वो हमें मिल जाएगा, यहाँ पे मैंने लास्ट टाइम में हमने डिस्कस किया था 101111 होगा, तो हमें क्या मिलेगा, हियर वी गेट वन एज अ आउटपुट, तो यहाँ पे भी हम इसको कंप्लीट पूरा करेंगे तो एवरेज देंगे, तो हमें एवरेज कुछ तो भी एक मैं एवरेज लेता हूँ, हमें 80 का एवरेज मिलता है, तो ये 80 दे देगा रिग्रेशन में, वही उसने बोला है वहाँ पे, आई विल गो एंड डिस्कस द फर्दर टॉपिक। तो मेजोरिटी ऑफ वोटिंग फॉर क्लासिफिकेशन, रैंडम फॉरेस्ट इज अ पॉपुलर अनसिंबल लर्निंग अल्गोरिदम दैट इज एम्प्लॉय ऑन बैगिंग विथ डिसीजन ट्री, तो रैंडम फॉरेस्ट एक परफेक्टली परफेक्ट ये है बैगिंग टेक्निक का एग्जाम्पल है। नाउ विल डिस्कस द डिफरेंट टेक्निक, ये अभी बूस्टिंग वाला, बूस्टिंग क्या होता है तो हम वो देखेंगे, बूस्टिंग बूस्टिंग ऑन अदर हैंड फोकस ऑन सिक्वेंशियल लर्निंग ऑन द
लर्नर। अभी यहाँ पे मैंने दो इमेज निकाली गूगल से, तो ये आपको दिख रहा है कि वी हैव लाइक हमारे पास ओरिजिनल डेटा है, वो ओरिजिनल डेटा को उसने सबसेट में डिवाइड किया है, यू कैन सी दैट। एंड इसमें हमें पैरेलली वर्किंग चल रहा है, पैरेलली आउटपुट मिल रहा है, और ये पैरेलली आउटपुट हम एक इसमें दे रहे हैं। बट इन बूस्टिंग ये क्या है, बैगिंग का है, ये बैगिंग वाला है। ओके, ये बूस्ट्रैप हो रहा है, बूस्ट्रैप यानी इस सबको एक साथ उस पे अप्लाई कर रहा है हर एक मॉडल को, और ये लास्ट में एग्रीगेशन हो रहा है। एग्रीगेशन मीन्स यहाँ पे क्लासिफिकेशन या वोटिंग जो भी कर रहे हैं हम एवरेज, उसको ये बोलते हैं एग्रीगेशन, एग्रीगेटिंग, और इसको बैगिंग टेक्निक बोलते हैं, अनसिम्बल ऑफ क्लासिफिकेशन। ये है बूस्टिंग वाला प्रॉब्लम, मतलब बूस्टिंग का आर्किटेक्चर। यू कैन सी हियर वी हैव ओरिजिनल डेटा, अभी इसको सबसेट में डिवाइड किया है। इसको उसने क्या किया, फर्स्ट क्लासिफायर को दिया, उसने एक सबसेट क्रिएट किया, उसमें से कुछ जो रॉन्ग प्रिडिक्टर थे उसने ये रॉन्ग प्रिडिक्टर एज अ वेट बोल के अगले वाले डेटा को दिया, जो हमारा डेटा था, उसने वापस से यहाँ पे प्रिडिक्शन किया कुछ नए वालों का, और अगेन इसमें कुछ अनप्रिडिक्टेड या जो प्रॉपर नॉट प्रिडिक्टेड थे, तो उसने वापस से ओरिजिनल डेटा में डाल दिए और वापस से यहाँ गए। तो जो यहाँ पे है, लाइक इसका क्या होता है पता है क्या, इसमें सिक्वेंशियली होता है, यहाँ पे पैरेलल ही काम चलता है, यहाँ पे सिक्वेंस में काम चलता है, सीरीज में बोलते हैं उसको। लाइक अभी एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे मेरा ओरिजिनल डेटा है, इसको भी यहाँ पे भी डिवाइड करेगा, वो डिवाइड कर दिया उसको, और ये क्या करेगा, यहाँ पे ट्रेन करेगा, ट्रेन होने के बाद यहाँ से क्या करेगा, ये वापस से इसको जाएगा, इस डेटा को जो कुछ भी एरर है या जो कुछ भी प्रॉब्लम है, तो ये वेट के फॉर्म में इसको जाएगा और उसको देगा। अगेन यहाँ पे ट्रेन होगा, इसका आउटपुट यहाँ पे हमें मिलने वाला है, लाइक ये भी 1 2 0 जो है वोटिंग यहाँ पे देने वाला है, लेकिन यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम आ रहा है या जो भी इनकरेक्ट प्रिडिक्शन है, तो वो अगले वाले मॉडल को देता है, जिसमें वो मॉडल कम एरर दे अगले मॉडल से। तो यही एक फंक्शनलिटी है जो कि यहाँ पे सीक्वेंस में चलता है, यहाँ पे पैरेलल में चलता है। ओके, सो विल डिस्कस कि हमें बैगिंग में, अनलाइक बैगिंग बूस्टिंग असाइन द डिफरेंट वेट टू द ट्रेनिंग इंस्टेंट, मैंने बोला था, और मिस क्लासिफाइड जो होते हैं इंस्टेंट में आर गिवन टू द हायर वेट। जो भी मिस क्लासिफाइड या जो भी एक, मतलब जहाँ पे क्लासिफिकेशन एक आना चाहिए था या वन आना चाहिए था, जो कि मॉडल ने प्रिडिक्ट किया 0, तो वो उसने क्या प्रिडिक्ट किया है, मिस क्लासिफाइड प्रिडिक्ट किया है, तो वो मिस क्लासिफाइड को हायर वेट दे के, उस रो को या उस इसको वो हायर वेट दे के अगले वाले इंस्टेंट में जब वो ट्रेनिंग होने वाला है, अगले वाले मॉडल में जब ट्रेनिंग होने वाला है, तो उसको पास करता है। ओके, दिस वे बूस्टिंग फोकस ऑन मोर डेटा पॉइंट देन द पॉइंट दैट आर डिफिकल्ट टू क्लासीफाई एंड लीडिंग टू द इम्प्रूवमेंट ऑफ परफॉर्मेंस। यहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट होती है, लेकिन इम्प्रूवमेंट हो रही है, लेकिन जो कैलकुलेशन है, जो कंप्यूटेशन है, वो बढ़ रहा है, इसलिए इसका प्रोसेसिंग टाइम ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू बैगिंग। ग्रेडियंट बूस्टिंग, मशीन लर्निंग एंड एडा बूस्ट आर वेल नोन बूस्टिंग एल्गोरिदम। तो ये उसमें के एडा बूस्ट, एक्जी बूस्ट और ग्रेडियंट बूस्ट, ये उसके एग्जाम्पल होते हैं। ओके, तो ये हमने डिस्कस भी किया यहाँ पे। अभी हम मैंने दो एक्चुअल में दो प्रोग्राम लिए जो आपको इजीली एक्सप्लेन कर सकेंगे। हमने एक फेले है रैंडम फॉरेस्ट लिया है, जो कि बैगिंग का प्रॉब्लम है, और बूस्टिंग में हमने लिया है एडा बूस्ट। तो पहले हम बैगिंग वाले प्रॉब्लम पे डिस्कस करते हैं। तो एनपी डॉट नंपाई ले लिया है, फिर एसके डॉट एसके लर्न से हमने डेटा सेट से हमने लोड आयरिस कर दिया है, बाद में एसके लर्न मॉडल सिलेक्शन से हमने ट्रेन स्टेट स्प्लिट कर दिया, हमें ट्रेनिंग भी करना होगा, टेस्टिंग भी करना होगा, तो हमें ट्रेनिंग वाला डेटा निकालना होगा। देन वी हैव फॉर अनसेंबल लर्निंग, फ्रॉम अनसेंबल लर्निंग एसके लर्न डॉट अनसेंबल वी हैव टेकन द रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर, एंड फॉर एक्यूरेसी मेजर करने के लिए मैट्रिक्स से हमने एक्यूरेसी स्कोर ले लिया है। देन वी लोड अवर डेटा इन टू आयरिस ऑब्जेक्ट, देन वी टेक द डेटा एंड टारगेट, टारगेट यानी वाई जो है डिपेंडेंट वेरिएबल, एंड इनडिपेंडेंट जो डेटा है वो एक्स में स्टोर कर लिया। देन वी हैव एक्सट्रेन एक्सट्रेट जो ट्रेन टेस्ट जो है हमने स्प्लिट कर लिया, बाय ट्रेन टेस्ट स्प्लिट एक्स वाई दे दिया, और टेस्टिंग के लिए हमने पॉइंट
0.30% of data for testing, and random state 42 रख दिया because it is default, not default but it is मतलब बहुत बार यही अच्छा काम करता है. देन रैंडम फॉरेस्ट लिया, रैंडम फॉरेस्ट क्लासिफायर में हमें एन एन एस्टिमेटर 10 डाल दिया, तो ये क्या करेगा, 10 सबसेट में डिवाइड करेगा एंड हर एक मॉडल का उसमें आउटपुट अलग अलग. तो यू कैन सी रैंडम फॉरेस्ट क्लासिफायर विद 10 ट्रीज, 10 एस्टिमेटर, 10 ट्रीज का रैंडम फॉरेस्ट बनाएगा और उस पर हमें ये कर देगा, मॉडल डेवलप करेगा. फिर हमने एक्सट्रेन एंड फिट कर दिया रैंडम फॉरेस्ट, रैंडम फॉरेस्ट डॉट फिट एक्सट्रेन एंड वाई ट्रेन पास कर दिया. देन वी प्रिडिक्ट वाई प्रेड इज गोल टू रैंडम फॉरेस्ट डॉट प्रिडिक्ट एंड पास अवर एक्स टेस्ट. आफ्टर प्रिडिक्टिंग वी गेट द एक्यूरेसी, यू कैन सी हियर द एक्यूरेसी वाई टेस्ट एंड वाई प्रेड वी पास, द एक्यूरेसी इज लाइक एक्यूरेसी स्कोर इज 100%, सो एक्यूरेसी इज गुड. सो फॉर बूस्टिंग वी हैव टेकन द breast cancer data set and we have taken the, from ensemble we have taken the adaboost and from decision tree we have taken the tree from decision tree and accuracy is matrix. We load our data set, we take the data and target, after that we train by using the same parameters. After that we have taken the base classifier जो कि मैंने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे एक बेस लर्नर होता है एंड देन वी गिव दैट टू अ मेन मॉडल. तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक बेस लर्नर बना लिया और बेस लर्नर एज अ डिसीजन ट्री लिया, उसका मैक्स डेप्थ लिया हमने 1, मतलब वो क्या हो गया स्टम. तो मैक्स डेप्थ विथ 1 मीन मतलब क्या हो गया, लेट मी एक्सप्लेन. तो ये डिसीजन ट्री है, तो डिसीजन ट्री में यहाँ पे एक, इसको हम रूट नोड बोलते हैं, रूट नोड and these are leaves या कुछ आपको बोलना, जो ये आप इसको राइट वाला बोलेंगे एंड दिस इज लेफ्ट लीफ एंड दिस इज राइट लीफ. तो उसने क्या बोल दिया यहाँ पे, यू कैन सी हियर मैक्स डेप्थ इज 1, तो मैक्स डेप्थ इज 1 मीन्स 1 पे ही वो स्टॉप हो जाएगा कोई भी क्लासिफिकेशन. लाइक एज यहाँ पे दे दिया, तो एज में एक यहाँ पे वी हैव कंडीशन एज ग्रेटर देन, मतलब ग्रेटर देन 10 होगा तो इस साइड में जाएगा, और लेस देन होगा तो 8 आया तो इस साइड में, एंड ग्रेटर देन तो 11 यहाँ इस साइड में. नाउ इसके नीचे भी होगा लेकिन वी हैव 1 मैक्स डेप है, तो ये स्टम्प बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इसको, स्टम्प, डिसीजन ट्री स्टम्प. तो वी हैव टेकन दैट. आफ्टर दैट वॉट वी हैव, देन वी हैव एडाबूस्ट. एडाबूस्ट को हमने एडाबूस्ट क्लासीफायर में एन बेस एस्टिमेटर हमने डाल दिया, ये बेस एस्टिमेटर है हमारा, उसको पास कर दिया. एन एस्टिमेटर इज इक्वल टू 100, तो अभी क्या करेगा वो 100 एस्टिमेटर के लिए पास करेगा एंड देन विल स्टॉप ओवर देयर. नाउ आफ्टर पासिंग दिस पैरामीटर वी हैव ट्रेन एक्सट्रेन एंड बाय टेस्ट वी पार्ट पास वी प्रिडिक्ट दैट एंड वी गेट द एक्यूरेसी ऑफ 98%. Okay, you can see here the 98% is accuracy by using this Adaboost training. Okay, so this is what first we learn in this video is what is ensemble means. After that, we get the two technique of bagging and boosting, and we learn the with the problem also. And we have learned the class. If someone asks you what is the differentiate that, then you can say what is the differentiate this work in parallel sequence, parallel in this works in sequence. You can draw this architecture also, and you can explain the random forest is example of bagging and boosting for Adaboost and gradient boosts and all of this. Yeah. Okay, so thanks for watching this video and stay tuned. Like this video, share this video with your friend and subscribe to the channel. It helped me to grow more.